ये देखिए मेरी उड़द की दाल सूखी बनके तैयार हो गई है। अब मैं इसको नींबू से और हरी मिर्च से सजा रही हूँ, साथ में टमाटर रख ली हूँ और थोड़ा सा मैं पुदीना पत्ता भी दे के सजा रही हूँ। आप चाहो तो खाने के टाइम में इसके ऊपर नींबू भी निचोड़ सकते हो। और खा के हमें बताइए कि नानी की सूखी दाल की रेसिपी कैसे लगी। और मैंने आपके लिए यहाँ सूखे मटर और गाजर की भी सब्जी बना रखी है। ये देखिए मैंने आपके लिए सूखे गाजर मटर बनाए हैं। ये मैंने 10 गाजरें ली है, 4 आलू लिए हैं और मैंने इसको बना दिया है। नमक हल्दी डाले, मैं ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं करती हूँ। आप चाहो तो कुछ भी डाल सकते हो, पर मैं मसाले कम से कम डालती हूँ। आप खा के बताइएगा कि नानी की सूखी दाल कैसे बनी है। ओके।